टी गोटी नहीं है, गोटी उल्लेख। ये 12 कहाँ 12 आगे वाले पे आगे वाला बाहर लगाना बस आगे वाला बाहर लगाएं आगे वाला चाबी भी लेगा स्टार्ट तो हो गया फिर बंद हो गया, स्टार्ट हो गया फिर बंद हो गया। तो प्रोग्रामिंग करना पड़ेगा है चेक करते इधर ही इंजन फ्री है ना इसका? हाँ हाँ इंजन फ्री है। क्या टाइम लगेगा इसका समझो रेडी निशान पे करा लो स्टार्ट शॉप बन शो यार 27 से में 19 तक चला 31 चाहिए मैं करता हूँ। ये तो टैक्स तो हर गाड़ी का पर है ये तो नहीं है। कितना टैक्स दिया? 19 देखा था उधर 7 दिन ट्रेनिंग किया। हम उधर नहीं जाते। नहीं मैं ये नहीं बोल रहा हूँ वो एक कंपनी है अलारबिया की क्या नाम है ये वो ये जाएगा उधर टैक्सी है टैक्सी नहीं कंपनी का कंपनी का बस करनी है खाली टैक्सी का नहीं चाहता। बस उसके अंदर अगर कोई चीज़ सिस्टम लगा हुआ है वो लोग निकालते हैं। वो स्ट्राइकर वगैरह दुकान बोल नहीं लेते स्टिकर लगा हुआ है स्टिकर हटा वापस भेज देता है। लेकिन ये तो नहीं कि उसका सिस्टम है ये गाड़ी कंपनी का ये टैक्सी है ये चीज़ें अंदर से देख के फिर वो वापस कर देते हैं। पहले इसका मुआसफात इधर ही होता था क्रिकेट स्टेडियम के पास बहुत पहले का बात है लेकिन वो अभी इधर ख़त्म कर दिया। इधर तो हम लोग उधर उसको थोड़ा सा मलवारी था अच्छा बोल के कर देते हैं। वो लोग लेते थे इधर $100। कितना टैक्स वेट लगाते हैं वो लोग तो कितना बाकी 15% वो एक्स्ट्रा लेते हैं। समझो एक गाड़ी का 20,000 होगा 20%। अगर गाड़ी का ओरिजिनल कस्टम 5,000 है 15,000 आपको ज़्यादा लेंगे 20,000 हम तो बगैर नंबर प्लेट के भेजते हैं हम तो यहाँ लाला
बैटरी लो है यार स्टार्ट से रेडी निशान राशि बन इंजन तमने उड़ी करना इंजन तमने उड़ी बैटरी वाला चारा से बैटरी वाला चार्ज को वाली करना जिसमें वोल्टेज पता होगी वो लेकिन जब मुसीबत तेरे तो स्टार्ट की किसके लिए निशान दा बदी वर ले गेले उकाना हां अरे तस्वीरांमध्ये वर ले गेले चप्पलाने हां देवाने को दिल करते देर खामा रस्ते असर तो टाइम बसता लेगी जो रिपोर्ट रक्षा तो वर्ष मग वर्ष त्याचा तो वर्ष त्याचा काव निशान बदलते निशान तमाम समझ ली बाद में ये लोग गाड़ी स्टार्ट करेगा नहीं ये भाई ग्रुप में जाएगा भाई, ये काम भी हम करते हैं, मसला नहीं है। क्यों मियाँ ये है ना। टपरी धमाल देखिए टपरी हम जाते हैं जा रही है 20 तक सिरा तो करना जमून तो गरम नहीं मुश्किल ये स्टार्ट हो गई मबरूक स्टार्ट होते देर बाद स्टार्ट होगी बंद हो जाएगी। स्टार्ट होने कितनी ये होने स्टार्ट स्टार्ट है बस बंद बैटरी में पावर नहीं और बड़ी लगा देना के नहीं इस बैटरी में पावर नहीं है हाँ पीछे वाली चार्ज नहीं किया। वोल्टेज चेक करना है हमें, ऐसा तो कोई भी नहीं कर सकता है। ये एक एक पीस जो है ना चार्ज करना पड़ेगा, ये बिल्कुल ज़ीरो पे है। वोल्टेज अभी चेक किया। हाँ
स्टार्ट।